पास वन प्लस नॉट CE5 है या कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप क्लियर वॉइस की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। जैसे कि आपका यहाँ पे बैकग्राउंड नॉइज़ प्रॉब्लम आता है बहुत ज़्यादा कॉल पे, तो इसको आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। सेटिंग पे जाना है, स्क्रॉल करना है, साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाना है, इसके बाद क्लियर वॉइस का ऑप्शन है, क्लिक करके इसे ऑन कर लेंगे। ऑन करने से जो बैकग्राउंड में अनवांटेड नॉइज़ आती है ना, वो सारी चीज़ें नहीं आती है। आप तो देख सकते हैं कि जैसा लग रहा है कि मेट्रो में आप बात कर रहे हैं, इतना वॉइस कैप्चर कर रहा है। अब इसे ऑन करने के बाद आप सुनना, ठीक है? तो यहाँ पे इतना क्लियर ये वॉइस आपको प्रोवाइड करता है। तो ये चीज़ आपको ऑन कर लेनी है, लेकिन आपको ये चीज़ मैं तब रेकमेंड नहीं करती जब आप यहाँ पे कॉल स्पीकर पे बात कर रहे हो और सामने वाला आपके कॉन्फ्रेंस में बात कर रहा है, मतलब 4-5 लोग बैठे हो ग्रुप में और आप लोग बात कर रहे हो, तो सिर्फ़ आपकी आवाज़ जाएगी क्योंकि आपका फ़ोन आपके पास है। बाकी लोगों की आवाज़ नहीं सुनाई देगी उसको। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जब कॉन्फ्रेंस में आप बात कर रहे हो 4-5 लोग आपस में बैठ के, इस ऑप्शन को बंद कर देना, तो सबकी आवाज़ जाएगी। और अगर आप नॉर्मल सिंगल बात कर रहे हो तो आप इसको ऑन कर लेना क्लियर वॉइस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।